अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मैं निकली थी अपने बाहर घर से। देखें ज़रा, ये ऐसा है एकदम अचानक स्टॉर्म आया, कुछ नहीं, बर्फ़ चारों तरफ, स्नो ही स्नो है। ये देखें, हवाएं ठंडी चल रही हैं, आप देख सकते हैं। मुझे अंदाज़ा ही नहीं था इतना स्टॉर्म आया हुआ। मैं वापस चली गई हूँ घर क्योंकि मैंने कुछ शॉपिंग करनी थी। तो ये देखें, ओहो, आप देख सकते हैं गाड़ियाँ भी बंद हुई हैं इस वक्त। आ गई है, ट्रैफिक कम है, आज वैसे भी वीकेंड है। बैक साइड से दिखाती हूँ मैं आपको। ये देखें कैसे तूफान आ रहा है, स्नो स्टॉर्म जी, बहुत ज़्यादा आइस हो गई है। ये देखें ज़रा, बहुत जम चुकी है।